तो गाइस आज हम लेके आए हैं पार्ले जी के बिस्किट और ये मक्की जो कि हम डालने वाले हैं कबूतर को। और यहाँ पे चूहे भी है, चूहों के बिल भी है। यहाँ पे हम यहाँ पे डाल लिया अभी फाड़ फाड़ के इसको। आज सैटरडे है तो आज हमने सोचा कि कुछ डाल दिया जाए कबूतरों को। तो सबसे पहले हम बिस्किट डाल देते हैं। यहाँ पे हमने बिस्किट डाल दिए यहाँ पे, फिर हमने मक्की डाली यहाँ पे और मक्की डाल के फिर हम यहाँ से चल दिए क्योंकि यहाँ पे अब कबूतर आ जाएंगे बहुत सारे। और ये कुत्ते हैं जो कुत्ते भी बिस्किट खा लेंगे अभी थोड़ी बहुत देर में आके यहाँ पे। और देखो कबूतर भी आ गए जब तक हम यहीं पे थे। अब चलो चलते हैं।